We have organized this special session, which is a mentorship session for students, for you all, for students, entrepreneurs. And this mentor session will be taken through experts specializing in this field. And this session, this mentorship session is organized by Tirthankar Mahavir University's Institutions Innovation Council. So, first of all, I would like to welcome the president of the IIC Council, the convener of the IIC Council, and the principal, Department of Physiotherapy, Dr. Shivani M. Kaul, ma'am. Now, I would also like to welcome our speakers for today, Dr. Ravi Kishore and Dr. Ankita. I hope they can hear me. Okay, so students, first of all, I would like to give you all a brief introduction of both our speakers today. Dr. Ankita and Ravi both are our distinguished alumni, and they are your super seniors, and they have been working in the field for so many years now. So a brief introduction is for Dr. Ankita. Ankita has been working as a consultant physiotherapist at Ojaswi Hospital, Dehradun, and also coordinating in a private clinic, which is Healing Zone PT Clinic. And Dr. Ravi Kishore. Dr. Ravi Kishore is also a consultant physiotherapist in Ojaswi Hospital, Dehradun, and both have been running a private setup, a private clinic in Dehradun by the name of Healing Zone Physiotherapy Clinic. Also, Dr. Ravi has been the sports physio in IPL World Cup matches held in Dehradun. He has been physio in the very popular Ireland versus Afghanistan match, which recorded the highest score, and many other matches. So they have a variable kind of experience in this field. So I would like all the students to pay attention to the session, and we will start a query round, a question round later after the speakers are done with their content. So I would like to welcome both of you, Dr. Ankita and Ravi, to this session. And now we can start the session. I guess Dr. Ankita will be starting the session. Hello. Yes, am yes. Sure. You are audible. Good afternoon, everyone present here. I'm Dr. Ankita, consultant physiotherapist, working in the Dehradun Hospital, OGSP, OGMC Hospital. Basically, as you all know that we are here to start a present, like a seminar on the topic, establishing a clinical physiotherapy setup. बेसिकली क्या होता है ना कि जब भी हम फिजियोथेरेपी सेटअप की बात करते हैं तो सबसे पहले उसके माइंड में आता है कि स्टार्ट कैसे करते हैं. ऐसा नहीं है कि हम कहीं पे भी गए एंड वी थॉट कि हाँ जगह पे हमें स्टार्ट करना है, वी कैन स्टार्ट आवर सर. ठीक है, कोई भी चीज़ स्टार्ट करने से पहले वी हैव टू नो अबाउट द रूल्स एंड रेगुलेशन. ठीक है, सारे सो बिफोर स्टार्टिंग अ क्लिनिक we have to focus on different rules and regulations by Government of India. So basically, firstly, we have to know about the normal terms like NISF Startup Funding. This stands for National Small Industries Corporation. जैसे word से explain होता है कि National Small Industries Corporation means अगर हमने कोई भी छोटी industry, maybe जिसका amount बिटवीन 2 lakh to 5 crore रुपीज आ रहा है, ठीक है, स्मॉल इंडस्ट्रीज में हम उनको कैलकुलेट करेंगे, तो अगर हमें फंडिंग कर चाहिए गवर्नमेंट के थ्रू, तो वो हमारे सारे जो आते हैं वो है NISC स्टार्टअप फंडिंग के तौर. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिफरेंट पॉलिसीज भी निकाली हैं. नेशनल इनोवेशन एंड स्टार्टअप पॉलिसी 2019 फॉर स्टूडेंट्स एंड फैकल्टी, नॉट ओनली फॉर स्टूडेंट्स इट्स ऑल्सो फॉर फैकल्टी. इसमें क्या है, फ्रेमवर्क है, गाइडलाइंस है कि अगर हमें एक स्टार्टअप स्टार्ट करना है तो उसके लिए जितने भी हमारे हायर इंस्टीट्यूशन हैं, नॉट ऑल द हायर इंस्टीट्यूशन, इट शुड बी ऑल इंडिया काउंसिल ऑफ टेक्निकल एजुकेशन.
ऐसा नहीं है कि कोई भी इंस्टीट्यूशन है उसमें ये पॉलिसी एप्लीकेबल है. अकॉर्डिंग टू नवंबर 2016 रूल, इट शुड बी अकॉर्डिंग टू ऑल इंडिया काउंसिल ऑफ टेक्निकल एजुकेशन रिलीज अ स्टार्टअप पॉलिसी डॉक्यूमेंट फॉर AICTE अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन. AICTE स्टैंड फॉर ऑल इंडिया काउंसिल ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, राइट. तो हमारे गवर्नमेंट ने एक फ्रेमवर्क प्रिपेयर किया है सो दैट कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो एक्टिवली इंगेज हो सके. आपने सुना होगा कि जो PhD कर रहे हैं और जो PG कर रहे हैं और स्टूडेंट्स लेवल पे भी बहुत सारे इनोवेशन होते हैं, आइदर इन इंजीनियरिंग कॉलेज, इन मेडिकल कॉलेज, इट्स ऑन रिसर्च कि हम रिसर्च कर रहे हैं तो उसका जो कुछ अमाउंट है हमारे रिसर्च के ऊपर जो एक्सपेंसेस हैं उसका कुछ अमाउंट हमें गवर्नमेंट पे कर सके. जो डिफरेंट रूल्स हैं डिफरेंट चीज़ों के, ठीक है, जो हम रिसर्च कर रहे हैं या जो हम इनोवेशन कर रहे हैं. तो इट शुड बी एजुकेशन ओरिएंटेड स्टार्टअप, नॉट कि हम किसी भी तरह का स्टार्टअप दे रहे हैं. अगर ये फैकल्टी और स्टूडेंट्स के लिए है तो देन इट शुड बी एजुकेशन ओरिएंटेड स्टार्टअप, ठीक है. तो ये स्मॉल ब्रीफ था NISC के लिए एंड नेशनल इनोवेशन स्टार्टअप पॉलिसी का. नाउ स्टूडेंट्स का है कि हमें फिजियोथेरेपी का स्टार्टअप चाहिए, हम एज अ फिजियो वी वांट टू स्टार्टअप आवर ओन क्लिनिक. तो बट कुछ स्टूडेंट्स का है कि वो स्टडी करना चाहते हैं और जो स्टार्टअप करना चाहते हैं क्लिनिक, उनके लिए गवर्नमेंट ने इशू किया है क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट स्टैंडर्ड फॉर फिजियोथेरेपी सेक्टर. इसमें क्या है, ये बेसिकली 2010 की पॉलिसी है, क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट पॉलिसी है, ठीक है. तो रजिस्ट्रेशन एंड रेगुलेशन दोनों को फॉलो करते हैं. ऐसा तो नहीं है कि हम चाहे तो हम नॉर्मल एक छोटे से घर पे अपना स्टार्टअप स्टार्ट कर लें, हम बोले कि यस वी आर डॉक्टर्स एंड वी कैन रन द क्लिनिक देयर ओन. तो गवर्नमेंट ने क्या किया है, अगर आपको कोई क्लिनिक एस्टैब्लिश करनी है तो एक पर्टिकुलर आपको रूल फॉलो करना पड़ेगा, एक मिनिमम स्टैंडर्ड फॉलो करने पड़ेंगे इन टर्म्स ऑफ फैसिलिटीज एंड सर्विसेज, ठीक है. तो फैसिलिटीज एंड सर्विसेज के टर्म पे आपका मिनिमम एक स्टैंडर्ड होना चाहिए एंड योर रजिस्ट्रेशन ऑल्सो, ठीक है. तो मिनिस्ट्री ने ऑल्सो नोटिफाई किया है नेशनल काउंसिल फॉर क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एंड द क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट रूल 2012. यहाँ पे दो रूल्स आए थे, 2010 में भी एक रूल आए थे जिनको क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट बोलते हैं एंड 2012 में क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट रूल. इसमें जितने भी हमारे प्राइवेट क्लिनिक हैं और जो पब्लिकली हम चला रहे हैं एक्सेप्ट द आर्म्ड फोर्स, आर्म्ड फोर्स में इसको इंक्लूड नहीं किया गया. आर्म्ड फोर्स दे कैन रन देयर क्लिनिक अकॉर्डिंग टू देयर नॉर्म, ठीक है. और जो पब्लिक सेक्टर्स में एंड प्राइवेटली जो हम क्लिनिक चला रहे हैं उसके कुछ स्टैंडर्ड्स होंगे, ठीक है. तो फिजियोथेरेपी का बेसिकली क्या है डेफिनेशन, वी ऑल्सो नो कि फिजियो सेंटर इज एन अलाइड हेल्थ केयर. तो आइदर हम पेशेंट को डायरेक्टली ट्रीट कर सकते हैं और विथ रेफरेंस विद द डॉक्टर, लाइसेंस डॉक्टर. अगर डॉक्टर्स हैं वो हमें रेफर कर रहे हैं पेशेंट, हम उसको भी ट्रीट करेंगे अकॉर्डिंग टू द कंडीशन. और नेक्स्ट क्या है, आइदर हम डायरेक्टली पेशेंट को कंसल्ट करेंगे, उसको एनालाइज करेंगे, उनकी प्रॉब्लम को समझेंगे, उनका असेसमेंट करेंगे जो हम सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में पढ़ते हैं असेसमेंट पार्ट, असेस करके देन वी हैव टू प्लान अ ट्रीटमेंट. तो जो मिनिमम स्टैंडर्ड्स है वो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कि इलेक्ट्रोथेरेपी और एक्सरसाइज थेरेपी की जो मोडालिटीज हैं और जो सारी चीज़ें हैं वो हमारे किस स्टैंडर्ड्स की होनी चाहिए, ठीक है. तो आइदर आप एक ग्रुप में क्लिनिक एस्टेब्लिश कर रहे हो और या एक हॉस्पिटल एक सेंटर एस्टेब्लिश कर रहे हो या फिर आप किसी हॉस्पिटल में अपना सेंटर डाल रहे हो. हम तीन चीज़ें ही कर सकते हैं, या तो हम अपना क्लिनिक एस्टेब्लिश कर रहे हैं सिंगल, मैं अकेले अपना एक क्लिनिक एस्टेब्लिश करना चाहता हूँ, या फिर मैं अपने फ्रेंड्स के साथ मिल के आप एस्टेब्लिश अ क्लिनिक और एक पर्टिकुलर हॉस्पिटल में हमने अपना सेटअप डाला, ठीक है. इन तीन कंडीशन में हम एक फ्रेमवर्क होता है बेसिकली, उस फ्रेमवर्क में हम एक मिनिमम स्टैंडर्ड सेट करते हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फिक्स किया. तो उसको हम जानते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल वी गो विद द इलेक्ट्रोथेरेपी पार्ट. तो इलेक्ट्रोथेरेपी में
कुछ क्लिनिक्स होते हैं, जैसे वहां पे क्या होता है कि आपने एक दो मशीन रखती हैं, दैट सफिशिएंट, बट अकॉर्डिंग टू रूल इट इज नॉट सफिशिएंट. फॉर इलेक्ट्रोथेरेपी यू हैव टू गो विद लाइक हाइड्रोकोलेटर, पैराफिन बैकपाथ, शॉर्ट वेव डायाथर्मी, अल्ट्रासाउंड, टेंस मसल स्टिमुलेटर, IFT, अल्ट्रासाउंड, ये सारी जो मशीन है मिनिमम इतनी आपकी क्लिनिक में प्रेजेंट होनी चाहिए, क्योंकि यू नेवर नो कि आपके पास कैसे पेशेंट आ रहे हैं, किस तरह के आ रहे हैं, क्योंकि आप डॉक्टर के रेफर के साथ साथ पेशेंट को आप खुद असेस करके भी ट्रीट कर रहे हैं. अकॉर्डिंग टू दैट ये जो है मिनिमम मोडालिटीज आपकी क्लिनिक में प्रेजेंट होनी चाहिए, अदर देन दैट यू कैन यूज एनीथिंग. नेक्स्ट यू कैन गो विद द एक्सरसाइज थेरेपी पार्ट. एक्सरसाइज थेरेपी शुड इंक्लूड लाइक शोल्डर यूनिट, इट इंक्लूड पुली, फिंगर लेदर, पैडलर बार, एग्जामिनेशन पाउच शुड बी मस्ट, पेशेंट इवैल्यूएशन किट. बेसिकली हम एक्सरसाइज थेरेपी में क्या करते हैं कि बेसिकली फोकस ऑन द लाइक नॉर्मल मशीन, जैसे मैंने एक्सप्लेन किया पुली, फिंगर लेदर, पैडल बार, बट वी फॉरगेट द पेशेंट इवैल्यूएशन किट. सो फॉर आवर सेल्फ आवर इवैल्यूएशन किट इज लाइक गोनियोमीटर, मेजरिंग टेप, रिफ्लेक्स हैमर, ठीक है, वो सारी चीज़ें भी हमारी क्लिनिक में अवेलेबल होनी चाहिए अलॉन्ग विथ वॉकिंग किट. इट इंक्लूड्स क्रैचेस, व्हील चेयर, वॉकर. Then the third part is mechanotherapy. Mechanotherapy includes like cervical and lumbar traction. Hydrotherapy you may include, but there is a particular chamber for the hydrotherapy also. In hydro, basically there are different chamber. You can arrange the different chamber part, or you may exclude the hydrotherapy. Then you focus on after machine. जैसे हमने मशीन देखी इलेक्ट्रोथेरेपी एंड एक्सरसाइज थेरेपी के बाद हमें जो मशीन यूज करनी है, ये सारी चीजें हमारे पास होनी चाहिए. नाउ वी कैन गो विद द इंफ्रास्ट्रक्चर. इन वन रूम यू कैनॉट स्टार्ट अ क्लिनिक अकॉर्डिंग टू रूल. मतलब स्टार्ट करते हैं रूम चैम्बर से, हमने वन रूम से हमने स्टार्ट किया क्लिनिक, बट वो हमारे सेल्फ के लिए होता, वी कैनॉट कॉल इट एज अ क्लिनिक अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट. एनवायरमेंट जो है इंफ्रास्ट्रक्चर में बेसिकली आपका जो मिनिमम स्पेस होना चाहिए वो रिसेप्शन का स्पेस होना चाहिए, वेटिंग एरिया, क्योंकि हमारा प्रोफेशन ऐसा है कि हमारे पास जो पेशेंट आते हैं वो अकेले नहीं, वो अपने फैमिली फ्रेंड्स या किसी भी रिलेटिव के साथ आते हैं, तो वेटिंग एरिया शुड बी अवेलेबल. ठीक है, एंड अभी जैसे बहुत सारे सवाल आएंगे कि इलेक्ट्रोथेरेपी है तो इलेक्ट्रोथेरेपी के लिए मिनिमम गवर्नमेंट ने ये गाइडलाइन भी दी है कि चैम्बर कितने होने चाहिए, यूनिट कितनी होनी चाहिए और उनके साइजेस कितने होने चाहिए. ठीक है, आपको इलेक्ट्रोथेरेपी के लिए बेसिकली जो मिनिमम चैम्बर का साइज होना चाहिए दैट इज 10 feet × 7 feet फॉर डायाथर्मी बेसिकली हीटिंग, तो उतना यूनिट होना चाहिए. एंड सेम साइज का एक और यूनिट होना चाहिए आप अदर मोडालिटीज को इंक्लूड कर. ये तो मिनिमम स्टैंडर्ड, नॉट मैक्सिमम, ये मिनिमम है कि इतना आपके पास होना ही होना चाहिए. नेक्स्ट वी कैन गो फॉर एक्सरसाइज थेरेपी मेजरमेंट ऑफ क्लीन रूम. एक्सरसाइज थेरेपी में बेसिकली हमारा सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है वन कंसल्टेशन रूम इज अवेलेबल. द साइज इज 15 feet × 10 feet at least. And treatment room. यहाँ पे treatment room ऐसा नहीं है कि हमने एक treatment room बना दिया, that's all. Not. At least 3 treatment room each of 10 feet × 10 feet. और फिर उसके बाद जो आपके पास extra modalities हैं उसके लिए अलग से space हो. Same size for mechanotherapy, cervical and lumbar traction, exercise therapy. मैनुअल थेरेपी के लिए काउचेस होने चाहिए, एटलीस्ट 3 to 4 काउचेस होने चाहिए ताकि पेशेंट आप एक टाइम में उसकी पेशेंट को अटेंड कर सको, अकोमोडेट कर सको. हाइड्रोथेरेपी इज ऑप्शनल, यू कैन गो विथ इट और नॉट. नाउ वी कैन स्टार्ट विद द लाइक क्लिनिक है
तो मशीन्स के साथ साथ वी हैव फर्नीचर ऑल्सो। तो फर्नीचर के भी गवर्नमेंट ने गाइडलाइंस दी हैं, आपके पास टेबल चेयर एग्जामिनेशन काउच स्क्रीन फुटस्टेप फुट टेबल चेयर एंड काउच को हमें समझ में आता है, फुटस्टेप एंड स्मूथ भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल की पेशेंट की हाइट कम है या पेशेंट को कोई प्रॉब्लम है वो ऊपर नहीं चढ़ पा रहा है, तो दैट फर्नीचर वी नीड फुटस्टेप एंड स्टूल। स्टोरेज कैबिनेट होना चाहिए रिकॉर्ड्स के लिए, क्योंकि रिकॉर्ड इज इम्पॉर्टेंट। जितने भी पेशेंट्स आपके पास आ रहे हैं आपके पास उनका रिकॉर्ड होना चाहिए विथ नेम फोन नंबर्स एंड कंप्लीट डिटेल्स एंड जो कंडीशन आप ट्रीट कर रहे हैं और कितने टाइम ड्यूरेशन का है, ट्रीटमेंट टाइम आपका क्या है, ये सारा कुछ आपका मेंशन होना चाहिए। आपकी क्लिनिक के बाहर लेमन टर्म्स में जो जिस स्टेट में भी आप क्लिनिक एस्टेब्लिश कर रहे हो वहाँ के जो लेमन लैंग्वेज है उस लैंग्वेज में क्लिनिक के पास आपके बोर्ड होने चाहिए। बोर्ड में आप प्रॉपरली टाइमिंग योर क्वालिफिकेशन आपने रजिस्ट्रेशन नंबर विथ योर रजिस्ट्रेशन नंबर स्पेशली वो मेंशन होना चाहिए। आपकी क्वालिफिकेशन क्या है वो सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। टाइमिंग क्या है, ट्रीटमेंट टाइम क्या है, ड्यूरेशन विथ की कितना आप स्टार्ट कर रहे हो वो सारा कुछ, ताकि वो आप पब्लिकली एक्सप्रेस हो सकें। ठीक है, सबको पता हो कि हाँ ये सारी चीज़ें हैं तो ये गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग है, क्योंकि कोई भी चीज़ जो है ना वो सारी चीज़ें हम सेल्फ नहीं करते, हमें ये कि सारा चीज नोन होना चाहिए। तो पेशेंट है कंफर्टेबल होना चाहिए आपकी चीज़ों को लेकर, जैसे फिजियो में फर्स्ट प्रिंसिपल है ना पेशेंट शुड बी कंफर्टेबल, देन सेकंड इज थेरेपिस्ट कंफर्टेबल, तो वही है कि पेशेंट शुड बी कंफर्टेबल विथ योर चार्जेस ऑल थिंग। नाउ ये होता है कि फिजियोथेरेपी क्लिनिक है बट बेसिक जो फर्स्ट चीज़ें एसेंशियल इक्विपमेंट भी कुछ हैं तो गवर्नमेंट ने एज अ क्लिनिक प्रैक्टिशनर आप भी एज अ डॉक्टर हो तो आपके पास भी एक पर्टिकुलर एसेंशियल इक्विपमेंट होनी चाहिए, जैसे स्टेथोस्कोप थर्मोमीटर टॉर्च बीपी मशीन एंड वेइंग मशीन, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपके पास होनी चाहिए। क्योंकि कभी भी कोई पेशेंट आ रहे हैं आपके पास नॉर्मल चेक के लिए या फिर उनको फीवर है या उनका हार्ट रेट में कोई प्रॉब्लम है या आपके क्लिनिक से ही कोई आ रहे हैं सर्जन, फॉर एग्जांपल पेशेंट आए नी पेन के लिए बट सर्जन की एंग्जाइटी लेवल बढ़ जा रही है या उनको कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो वी हैव दैट इंस्ट्रूमेंट ना कि हम उनसे चेक कर सकें कि बीपी कितना है और स्टेथोस्कोप से हार्ट बीट रेट कैसे जा रही, पल्स कैसा है सारा कुछ, पल्स ऑक्सीमीटर ऑल्सो कैन इंक्लूड पल्स ऑक्सीमीटर तो सैचुरेशन लेवल हम मेंटेन कर सकें। इससे ही अगर हम कोरिलेट करें चीज़ों को तो वी हैव द नंबर ऑफ द एम्बुलेंस ऑल्सो आपके क्लिनिक से जो एम्बुलेंस सर्विस है वो भी अटैच हो इन केस कोई इमरजेंसी नीड पड़ती है तो यू कैन कॉल द एम्बुलेंस एंड सेंड द पेशेंट टू द हॉस्पिटल डायरेक्टली। देन यू हैव टू इन्फॉर्म द फैमिली और फैमिली तो उनके साथ रहती है, अदरवाइज यू हैव द रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट यू हैव टू इन्फॉर्म द फैमिली फ्रेंड ऑफ दैट पर्टिकुलर पेशेंट, बट पहले उनको हॉस्पिटल आप भेजिए। नेक्स्ट है आपको जितने भी स्टाफ जो है जो आपने फिजियोथेरेपी में अपने स्टाफ इंक्लूड किए जितने भी आपने स्टाफ इंक्लूड किए हैं वो सारे स्टाफ को बेसिक लाइफ सपोर्ट और नॉर्मल फर्स्ट एड इंफॉर्मेशन आनी चाहिए। ठीक है, तो उनको क्या होता है कि आपको सारा कुछ करना पड़ता है इनकेस पेशेंट को अगर ऐसी कोई इमरजेंसी होती है। ठीक है, तो वो सारा कुछ हम चेक कर सके, बेसिक ट्रीटमेंट तो हम दे सके, देन हम हॉस्पिटल में उनको ठीक है भेज सके। देन वी कैन गो विद द ह्यूमन रिसोर्सेज, तो ह्यूमन रिसोर्सेज में हमारा क्या आता है रजिस्ट्रेशन, आइदर वी आर फिजियोथेरेपी और ऑक्यूपेशनल थेरेपी काउंसिल वी हैव टू रजिस्टर डॉक्टर्स आइदर फ्रॉम द स्टेट काउंसिल और अगर जिस स्टेट में काउंसिल नहीं है देन वी कैन गो विद द इंडियन एसोसिएशन ऑफ फिजियोथेरेपी काउंसिल, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन शुड बिकम कंपलसरी। जैसे उत्तराखंड में हम क्लिनिक स्टार्ट किया है हमने तो उसमें क्या है हमने यूपी गवर्नमेंट से रजिस्टर्ड कराया अपना। ठीक है, तो वो कराना कंपलसरी होता है। अगर काउंसिल नहीं है देन आप IOP से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर सकते हैं। और जो सर्विस हम प्रोवाइड कर ठीक है वो हमारा
क्वालिफिकेशन ट्रेनिंग एंड रजिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग होते हैं। बट जगह आपने देखा होगा कि जो नॉर्मल, हमने भी बहुत देखा है कि जो नॉर्मल सीएज होते हैं या जो अदर होते हैं जिन्होंने फिजियोथेरेपी का सर्टिफिकेशन तक नहीं लिया होता है, वो भी फिजियोथेरेपी ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं, वो नहीं होना चाहिए। आप अगर आप फिजियोथेरेपिस्ट हो देन यू हैव टू ट्रीट द पेशेंट एज अ फिजियो ओनली, ठीक है। और आपके अंडर जो है, आपके एज अ फिजियो आप क्या क्या उनको प्रिस्क्राइब कर सकते हो जो आपके रूल्स के अंडर है, आपको वही करना है। और पर्सनल रिकॉर्ड एंड पर्सनल प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन सारे स्टाफ का, पेशेंट का, वो हमें अपने रिकॉर्ड्स में रखना है। इनकेस मिनिमम जो ईयर ऑफ रिकॉर्ड है 3 to 5 years तक आपको रिकॉर्ड को रखना है, इनकेस गवर्नमेंट को कोई ज़रूरत पड़ती है या आपके एरिया में किसी चीज़ के लिए कोई भी रिकॉर्ड नेसेसरी होती है उसके लिए आपको रिकॉर्ड को रखना है, ठीक है। रिफ्रेशमेंट ऑफ ट्रेनिंग, देन नेक्स्ट पॉइंट इज फॉर ऑल कैटेगरी स्टाफ रिलेवेंट टू देयर जॉब प्रोफाइल, ठीक है। इसमें क्या है, ऐसा नहीं मेडिकल फील्ड में हमको पता है कि वी हैव टू स्टडी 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 एंड स्टडी, तो हमें पर्टिकुलर एक पॉइंट पर फोकस नहीं करना। तो जितने भी न्यू चीज़ें आ रही इन फिजियो, फॉर एग्जांपल कपिंग थेरेपी, ड्राई नीडलिंग थेरेपी, तो हमें एक पर्टिकुलर पॉइंट पे स्टिक नहीं करना। वी हैव टू नो द डिफरेंट थिंग्स सो वी कैन गो ऑन फॉर ट्रेनिंग। कहीं वर्कशॉप हो रहे हैं, कहीं सेमिनार हो रहे हैं, वी हैव टू जॉइन दैट ऑल्सो, हम नई नई चीज़ें सीखें। And after that, we can treat the patient. Next is support services. Support service, like अगर हमारा setup जो है वो hospital में, तो hospital में setup है तो like registration, billing, waste management can be shared with the hospital. जैसे कि अगर hospital में आपका setup है तो अगर billing हो रही है, that should be two billing, one for yours and one for the hospital. वेस्ट मैनेजमेंट डिस्पोजेबल जो होती है, वेस्ट को कनेक्ट करके रखना है कि वेस्ट सर्विस कहाँ करना है एंड रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, बिलिंग पेशी का कितना होगा, कैसे होगा सारा। नेक्स्ट सपोर्ट स्टाफ, सपोर्ट स्टाफ मिनिमम के स्टैंडर्ड फिक्स किया गया, दैट इज वन सपोर्ट स्टाफ टू ट्रीट अ पेशेंट, मोर देन वन वेल एंड गुड, बट मिनिमम वन आपके पास सपोर्ट स्टाफ अवेलेबल होना चाहिए ताकि वो पेशेंट को जो भी सर्विस है, जो भी उनको प्रॉब्लम है, क्योर कर सके, ठीक है। और लीगल, लीगल रिक्वायरमेंट क्या होती है, जैसा कि मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं, क्योंकि डिफरेंट स्टेट्स के जो है ना डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशन, तो जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशन है वो हमारे स्टेट के या उस पर्टिकुलर एरिया के अकॉर्डिंग डॉक्यूमेंट, कहीं पे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती है, कहीं पे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती है, कहीं पे आपका रजिस्ट्रेशन जो है आपको स्टेट गवर्नमेंट से कराना होता है, किसी जगह पे डिफरेंट चीज़ें होती हैं, वो सारा हमें इंक्लूड करना होता है, बट वो हमारे वैरी करता है स्टेट टू स्टेट, एरिया टू स्टेट। देन वी कैन गो विद द रिकॉर्ड एंड मेंटेनेंस एंड रिपोर्टिंग, जो भी रिकॉर्ड्स हैं, जैसे मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया है कि जितने भी रिकॉर्ड्स हैं उसकी कॉपी जो है वो आपको एटलीस्ट 3 to 5 years तक आपके पास एज अ प्रूफ रखना होगा, ठीक है। इन केस ऑफ कोई इमरजेंसी होती है या कोई एपिडेमिक होते हैं तो उस एरिया के, क्योंकि हमारे पास नंबर ऑफ पेशेंट, फॉर एग्जांपल एक दिन में हमारे पास 20 patients हम डील कर रहे हैं, तो 20 patients हम डिफरेंट पेशेंट्स को डील कर रहे हैं, सपोज दैट उस एरिया में कोई एपिडेमिक या कोई प्रॉब्लम आ रही है, नेचुरल डिजास्टर या कुछ भी कॉज हो, हमारे पास जो रिकॉर्ड्स है ना वो भी एज अ प्रूफ की तरह वर्क करें कि हाँ ये पेशेंट के एरिया में लोकेलिटी ये है, एड्रेस ये है, फोन नंबर ये है, ये प्रेजेंट है। तो वो जो है गवर्नमेंट को नेशनल काउंसिल CEA 2010 के अकॉर्डिंग ये आपको 3 to 5 years के लिए एटलीस्ट अपने पास रखना है, और इनकेस गवर्नमेंट को जब भी नीड होगी वो आप उसको प्रोवाइड कर सकते हैं। द नेक्स्ट प्रोसेस, नेक्स्ट इज प्रोसेस, इट इंक्लूड रजिस्ट्रेशन, assessment and plan of care. Every patient visiting the physiotherapy center shall be registered. ठीक है, जितने भी patients आएंगे उनको हमें registered करना है, उनको with proper name, surname and age.
age is one. Okay, with age. आप फोन नंबर यूज कर रहे हो नहीं कर रहे हो दैट नॉट अ प्रॉब्लम बट असेसमेंट एंड प्लान ऑफ केयर. ठीक है, असेसमेंट मीन्स कि हम प्रॉपरली कैसे पेशेंट को असेस कर रहे हैं, आइदर हम डायग्नोस खुद कर रहे हैं प्रॉब्लम को अगर आपके पास पेशेंट डायरेक्टली आ रहे हैं, अदरवाइज किसी रेफरल से आ रहे हैं, या तो मेडिकल प्रोफेशनल्स जो हैं मेडिकल डॉक्टर्स जो हैं वो पेशेंट को रेफर कर रहे हैं, बट दोनों केस में ये है कि आपको असेसमेंट खुद ही करना है. यानी कि रेफरल केस में डायरेक्टली हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं अकॉर्डिंग हमारे फिजियो के अकॉर्डिंग वी हैव टू गो फॉर द असेसमेंट अगेन ताकि कुछ भी चीज़ें लूपहोल एक कुछ भी ना रहता है ताकि पेशेंट का जो ट्रीटमेंट है वो प्रॉपरली हो. तो आपका प्लान ऑफ केयर है या पेशेंट को कौन कौन से ट्रीटमेंट दोगे इट शुड बी मेंशन प्रॉपरली कि आपने पेशेंट को एक्सरसाइज थेरेपी में फिजिकल मोडालिटीज कौन कौन सी लगाई है, एक्सरसाइज आपने पेशेंट को कौन कौन से प्रिस्क्राइब की है, आपने होम सेशन के लिए उनको क्या एडवाइस दिया है, आपने अपने क्लिनिक में उनको क्या करवाया है, वो प्रॉपरली उनका प्रिस्क्रिप्शन पेपर होगा उसमें आपको मेंशन करना होगा. डे बाई डे क्या प्रोग्रेस हो रहा है पेशेंट का वो भी आपको मेंशन करना होगा. ठीक है, देन इन्फेक्शन कंट्रोल. क्योंकि देखो अभी जैसे कोविड का भी टाइम है तो अभी तो हम जितने भी प्रिकॉशन सारे ले रहे हैं बट बिफोर और आफ्टर कोविड तो नॉर्मल इन्फेक्शन कंट्रोल प्रोग्राम्स है उसमें जैसे हैंड हाइजीन जो हमारी है, हैंड वॉश टेक्निक है सारी, वो भी आपको पेशेंट को एक्सप्लेन करना है और खुद भी उसको यूज करना है. हर एक पेशेंट को देखने के बाद सैनिटाइजर का यूज करना है, आपके जो काउच होंगे बेड्स होंगे सारी चीज़ें होंगी वो प्रॉपरली सैनिटाइज होंगी, ऑल्टरनेट डेज वो सैनिटाइज होंगे, जितने भी पेशेंट्स होंगे उनको उनका सबसे इम्पोर्टेंट है कि आपको उनकी हिस्ट्री भी पता होनी चाहिए कि इस पेशेंट कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी, तो उनके इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ सकते हैं. ये सारी आपकी ड्यूटी है कि आपको अपने पेशेंट का और खुद का और अपने एनवायरमेंट का और क्लिनिक का इन्फेक्शन को कैसे कंट्रोल करना है, हाइजीन को कैसे मेंटेन करना है. ठीक है, नेक्स्ट जैसे कि रजिस्ट्रेशन का हमने बता रखा है. ठीक है, रजिस्ट्रेशन अब ये होता है कि अगर हमने रजिस्ट्रेशन कराया, हमने सोचा है कि ठीक है हमें क्लिनिक स्टार्ट करना है, देन मस्ट इज मंडे. तो कुछ हैं कि डायरेक्टली वो जो कैश पे हैं वो अपना कैश और अपना यूज करके वो क्लिनिक स्टार्ट किया, बट नेक्स्ट इज लोन भी है गवर्नमेंट के थ्रू और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया जो है वो बिजनेस लोन भी प्रोवाइड करती हैं और सारे स्कीम्स भी अवेलेबल. ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग लोन्स के लिए क्या करना है हमें, बेसिकली जो हमारे लोन अमाउंट है वो वैरी करता है. जो हमारे डॉक्टर्स के लिए है वो डिफरेंट लोन अमाउंट होते हैं. ठीक है, डॉक्टर्स के लिए डिफरेंट लोन अमाउंट होते हैं जिसमें हमारा जो लोन अमाउंट वैरी फ्रॉम 1 लाख टू 5 करोड़ डिपेंडिंग ऑन द पर्पस एंड बिजनेस लोकेशन पे डिपेंड करता है कि आपका पर्पस क्या है एंड बिजनेस लोकेशन कहाँ है आपका. और बेसिकली जो टेन्योर होता है, टेन्योर बेसिकली मीन्स कि आप अपने टाइम में लोन की अमाउंट जो है वो बैंक को रिटर्न करते हैं. ठीक है, सो दैट शुड बी अप टू 10 और ये वेरी भी करता है. वेरी किस पे करेगा कि आपका लोन अमाउंट कितना है उसके ऊपर वेरी करेगा. थर्ड पॉइंट इज इंटरेस्ट रेट. जो इंटरेस्ट रेट है वो भी आपका एप्लीकेंट टू एप्लीकेंट वेरी करेगा, साइज ऑफ योर क्लिनिक. ठीक है, अदरवाइज अगर आप बड़ा क्लिनिक सेटअप कर रहे हो तो इंटरेस्ट को अमाउंट आपको ज़्यादा लगेगा, दैट मीन्स कि इंटरेस्ट रेट भी आपका बढ़ेगा. मार्जिन जो है वो हमारा कंस्ट्रक्शन, जो हम अगर क्लिनिक सेट कर रहे हैं तो हमारे कंस्ट्रक्शन पे जो मार्जिन है वो 25% जितना अमाउंट लगेगा उसका 25% आपको लोन अमाउंट प्रोवाइड कर सकते हैं एंड 15% अगेंस्ट इक्विपमेंट. जितने भी हम इक्विपमेंट ले रहे हैं उनके अकॉर्डिंग हमें 15% का लोन अमाउंट जो है वो हमें जो बैंक है, और ये वैरी करता है बैंक टू बैंक. जैसे मैंने आपको जो बताया वो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग ये रूल है. बट इसमें डॉक्यूमेंटेशन के भी बहुत होते हैं कि आपको प्रूफ चाहिए होगा, इनकम टैक्स रिटर्न चाहिए होगा, ये सारी चीज़ें हैं. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमें डिपेंड करता है कि जैसे डॉक्यूमेंट्स में आपका एप्लीकेशन फॉर्म, आईडी प्रूफ चाहिए होगी आपकी, आपका रेसिडेंस प्रूफ चाहिए होगा, जो आप बिजनेस कर रहे हो बिजनेस का एड्रेस प्रूफ चाहिए होगा, नो डिफॉल्ट सर्टिफिकेट मीन्स कि प्रीवियसली आपने किसी बैंक से लोन लिया हो तो उसका
आपने आपके पास नो डिफॉल्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए. हाँ, आपने कभी कोई मिसयूज नहीं किया, कहीं आपने अमाउंट को वापस से बैंक को रिटर्न किया है. कभी कभी क्या होता है किसी क्लिनिक का क्या होता है कि वो अमाउंट तो ले लेते बट रिटर्न नहीं करते, तो दैट फॉर दैट नो डिफॉल्ट सर्टिफिकेट. अगर आपका लोन का अमाउंट 2 लाख रुपीज से ज़्यादा है तो आपको बैलेंस शीट अपनी लास्ट 3 ईयर की है वो अलॉन्ग विद इनकम टैक्स रिटर्न. ऑब्वियसली बात है कि हम एक तो स्टूडेंट के बाद हम क्लिनिक सेटअप और बिजनेस फील्ड में आ रहे हैं, तो यू हैव टू गो विद द इनकम टैक्स रिटर्न ऑल्सो. कॉपी होना चाहिए टैक्स रजिस्ट्रेशन का, और लास्ट जो है क्लियरेंस रिक्वायर्ड फ्रॉम पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इफ एप्लीकेबल. हर जगह ये एप्लीकेबल नहीं होता बट इट रिक्वायर्ड इफ एप्लीकेबल. दैट्स ऑल. ये है सारे पार्ट जो है बेसिकली अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट लॉ रूल एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग. ठीक है, बाकी का जो नेक्स्ट पार्ट है वो डॉक्टर रवि कवर करेंगे जो आपके नॉर्मल सेटअप के लिए. ठीक है, गुड आफ्टरनून सर. डॉक्टर रवि इज हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स टू ऑल गिव मी अटेंशन एंड थैंक्स फ्रांस सर फॉर इंट्रोडक्शन एंड थैंक्स टू डिपार्टमेंट टू गिव मी अ अपॉर्चुनिटी फॉर दिस. एंड नाउ वी स्टार्ट द सेशन. जैसे कि डॉक्टर अंकिता ने अपने प्रोटोकॉल में बताया आप लोगों को, ठीक है, तो प्रोटोकॉल जो था उसको हमें फॉलो करते हुए हमें क्लिनिक को जो है स्टार्ट करना कैसे करना है, ठीक है, और कब करना है और कहाँ करना है, कहाँ से स्टार्ट करते हैं, ये सारा चीज मैं आप लोगों को क्लियर करूंगा. ठीक है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कब क्लिनिक हमें कब स्टार्ट करना चाहिए, सेटअप हमें कब रेडी करना चाहिए. ठीक है, इस पर हम फोकस करेंगे क्योंकि हमारे दिमाग में हमेशा ये सवाल चलता है, ठीक है, कि हमें कब क्लिनिक स्टार्ट करना चाहिए, उसके लिए हमें क्या क्या रिक्वायरमेंट होंगी, क्या क्या चीज़ें चाहिए. ठीक है, तो वो सारी चीज़ हमें पता होनी चाहिए. ठीक है, फर्स्ट डॉक्यूमेंटेशन, हमारा जो डॉक्यूमेंटेशन है वो कंप्लीट होना चाहिए फर्स्ट ऑफ ऑल, चाहे वो रजिस्ट्रेशन हो, चाहे हमारी डिग्री हो, चाहे हमारे कोई भी डॉक्यूमेंट्स हो, वो सारी चीज़ हमारे क्लियर होने चाहिए. ठीक है, सेकेंड हैंड स्किल, हमारी प्रैक्टिस, प्रैक्टिस जो है वो अच्छी होनी चाहिए तभी हम प्राइवेट प्रैक्टिस में जा सकते हैं. ठीक है, प्रैक्टिस बिना स्किल के, ठीक है, कुछ नहीं करना है आप लोग को. ठीक है, ऐसा नहीं कि आप डॉक्यूमेंट्स क्लियर कर लिया, आपकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं है और आप चले गए डायरेक्ट मतलब प्रैक्टिस करने के लिए. ठीक है, ऐसी कोई चीज़ नहीं करनी है. ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत सारे रिस्क हैं, उनसे बच के रहना है हमें. ठीक है, नाउ हेलो, हाँ नाउ हमारा तीसरा जो होता है वो डिसीजन होता है, जो हमें डिसीजन लेना है. ठीक है, कि हमें कब क्लिनिक स्टार्ट करना है. ठीक है, डिसीजन सबसे इम्पोर्टेंट है. डिसीजन में हमारा ये होता है कि हम अपना खुद का क्लिनिक चलाएंगे या फिर हम हॉस्पिटल्स में सेटअप डालेंगे या फिर हम सेक्टर्स, ठीक है, सेक्टर्स में सेटअप डालेंगे. ठीक है, ये सारी चीज़ हमारे डिपेंड करती है और डिसीजन बहुत इम्पोर्टेंट है. ठीक है, और चौथा पॉइंट जो है हमारा जो लास्ट पॉइंट है, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट है सबसे, ठीक है, इसमें कब हमें करना है, तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट हुआ कम्युनिकेशन स्किल. ठीक है, आपको पेशेंट को सेटिस्फाइड करना अच्छे से आना चाहिए. अगर आप सेटिस्फाइड नहीं कर सकते हैं तो आप अपनी क्लिनिक रन नहीं कर सकते हैं. बहुत इम्पोर्टेंट है, आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए इसके लिए. ठीक है, तभी आप अच्छे तरह से क्लिनिक को स्टार्ट कर सकते हैं. अगर आपके अंदर स्किल नहीं है, नॉलेज अच्छी नहीं है, ठीक है, तो आप क्लिनिक के लिए एलिजिबल नहीं है. ठीक है, ये आप अच्छे से समझ लीजिए. नाउ हमारा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है कि हम क्लिनिक कहाँ खोलें, सेटअप्स हम कहाँ रेडी करें. ठीक है, वो हमारे लिए लोकेशन जो है सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है. ठीक है, कि हम क्लिनिक कहाँ खोलना चाहिए जहाँ हमारा अच्छे से क्लिनिक जो है रन कर सके. ठीक है, क्योंकि मैं बहुत समय से यहाँ पर क्लिनिक में काम कर रहा हूँ, क्लिनिक देख रहा हूँ, मैनेजमेंट खुद ही कर रहा हूँ, साथ ही हॉस्पिटल के अंदर सेटअप डाल रहा हूँ. ठीक है, स्पोर्ट्स में भी हूँ, इस वजह से मुझे कुछ एक्सपीरियंस के बेसिस पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ. ठीक है, तो सबसे पहले हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट होता है वो लोकेशन है. लोकेशन कैसा होना चाहिए सबसे पहले हमें जानना ये जरूरी. लोकेशन होना चाहिए सबसे पहले, वो ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पर नंबर ऑफ पेशेंट्स हमें मिल सके, क्योंकि हम क्लिनिक अगर चला रहे हैं तो हमारा एक मोटिव बिजनेस भी है. ठीक है,
इसलिए हमें ऐसे जगह होनी चाहिए जहां पर हम पेशेंट्स को आसानी से मतलब एक्वायर कर सके, जल्दी हम हमारे पास पेशेंट आ सके, ठीक है। तो इसके लिए जो हमारे होते हैं सबसे पहला जो सेक्टर्स होते हैं वो होता है हॉस्पिटल, हॉस्पिटल के आसपास में हमें क्लिनिक खोलना होता है, ठीक है। इस बात को समझिए कि जो हॉस्पिटल्स होते हैं जैसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल होती है वहां पे हमें फिजियोथेरेपी के सेटअप्स जनरली देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। जो अच्छे फिजियोथेरेपिस्ट के सेटअप होते हैं वो अच्छे से मिलते नहीं है हमें, ठीक है। बहुत गवर्नमेंट हॉस्पिटल है जहाँ पर ये सब सेटअप होते नहीं है, तो हमें ऐसी जगह ढूंढनी होती है हॉस्पिटल के पास पेशेंट सबसे ज्यादा आते हैं, ठीक है, और हॉस्पिटल के पास ही हमारे क्लिनिक का चलने का चांसेस सबसे मैक्सिमम होता है। सेकंड जो हमारे लिए आता है वो कॉलोनीज होते हैं, ठीक है, जहाँ पर बड़ी कॉलोनियाँ होती हैं वहाँ पे हमें सेटअप लगाना चाहिए, ठीक है, वहाँ पे भी सबसे ज़्यादा मैक्सिमम पेशेंट आते हैं, ठीक है। थर्ड जो होता है हमारा फैसिलिटी, जहाँ पर फैसिलिटी अच्छी हो फिजियोथेरेपिस्ट के लिए और सेकेंड और पब्लिक के लिए भी, ठीक है, उन सभी चीज़ों को हम देखते हुए वहाँ पर हम क्लिनिक खोल सकते हैं, ठीक है। यह हमारा थर्ड पॉइंट था। फोर्थ पॉइंट होता है जो सबसे इम्पोर्टेंट है, हमें क्लिनिक कैसे खोलना है, जो हमारा सबसे आज का जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि हमें क्लिनिक कैसे खोलना है। चलिए प्रोटोकॉल आप लोगों ने समझा उसको समझ लीजिए, ठीक है। हर चीज़ को फॉलो करना पॉसिबल भी है और बहुत जगह पर पॉसिबल नहीं हो पाता है कि हम हर चीज़ को फॉलो कर पाए, ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हमें फॉलो करनी है। पहला चीज़, सबसे पहले हमें बिजनेस प्लान रेडी करना होता है। प्लान रेडी करने का मतलब है आपको उसके अंदर डॉक्यूमेंटेशन आपका पूरा अच्छे से क्लियर होना चाहिए। आप रजिस्ट्रेशन अच्छे से पहले कराइए, डॉक्यूमेंट्स अपने पूरे अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए, देन उसके बाद आप लोग अपना बिजनेस प्लान रेडी करेंगे, ठीक है। बिजनेस प्लान के अंदर आपके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट जो आता है वो इन्वेस्टमेंट, सबसे जो बड़ा क्वेश्चन बन के आता है हमारे पास वो इन्वेस्टमेंट का आता है कि हमारे पास कितने पैसे हैं, ठीक है, कितना इन्वेस्ट करना है और कहाँ से पैसे आएंगे, ठीक है। जहां तक हमें देखिए, आप लोग जैसे ही ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं आप अपना रिटर्न फाइल कर दीजिए, अगर आपको लोन की आपको क्लिनिक स्टार्ट हो आप सभी लोग अपना रिटर्न फाइल करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। रिटर्न यानी ITR, ठीक है, ITR फाइल करना शुरू कर दीजिए आपका। मिनिमम 2 ईयर्स 2-3 ईयर्स का आपको ITR मांगता है अगर आपको लोन चाहिए होता है तो, ठीक है, वो ITR क्लियर करना होगा आपको, ठीक है। अगर आप जॉब करते हैं कहीं, चाहे क्लिनिक में प्रैक्टिस कर रहे हैं किसी के क्लिनिक में, ठीक है, तो आप अपना ITR फाइल कर दीजिए, ठीक है। सेकंड, इन्वेस्टमेंट के लिए आप बजट अपना सोच के रखिए, मिनिमम जो आपको बजट लेके चलते हैं, जो मिनिमम आपको यूज करना है, ठीक है, वो 5 लाख से स्टार्टिंग है मिनिमम, ठीक है। 5 लाख में भी आप स्टार्ट कर सकते हैं अपने क्लिनिक को, ठीक है, वो भी पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ, ठीक है, आप रेडी कर सकते हैं, ठीक है। और आपका जो सेकंड पॉइंट आता है, ठीक है, वो बजट देखते हैं, हम बजट को देख के चलते हैं कि 5 लाख है हमारे पास तो 5 लाख में कैसे हम सेटअप अपना रेडी करेंगे, ठीक है। थर्ड पॉइंट आता है हमारे लिए एडवर्टाइजमेंट। आप क्लिनिक का अगर प्लानिंग करके चल रहे हैं तो क्लिनिक स्टार्ट होने के लगभग 1-2 महीने पहले से आप अपना एडवर्टाइजमेंट भी स्टार्ट कर दीजिए। एडवर्टाइजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। एडवर्टाइजमेंट आप वेबसाइट यूज कर सकते हैं, बैनर्स यूज कर सकते हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके थ्रू आप एडवर्टाइज करेंगे, ठीक है। एडवर्टाइजमेंट अपना स्टार्ट कर दीजिए क्लिनिक अगर आपको स्टार्ट करना है तो, ठीक है। आप सभी के पास प्रोटोकॉल आप लोग के पास है, लेकिन आपको मैं लेमन लैंग्वेज में आपको समझा रहा हूँ कि स्टार्टअप कैसे करना है, ठीक है, इस पर फोकस करना है आप लोग को, ठीक है। प्रोटोकॉल फॉलो करना है और साथ ही साथ आपको ये सब चीज़ें करनी है जो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आपका था कि कब क्लिनिक स्टार्ट करना है, आपको बता दिया मैंने, डॉक्यूमेंटेशन, हैंड स्किल एंड कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए। सेकेंड लाइन था कि कहाँ आपको खोलना चाहिए, वो भी मैंने बता दिया, हॉस्पिटल के आसपास, कॉलोनीज में जहाँ फैसिलिटी अच्छी हो, ठीक है। थर्ड पॉइंट जो हमारा है वो है कि कैसे क्लिनिक कैसे स्टार्ट करना है। इसके अंडर हमने बता दिया आपको कि बिजनेस प्लान रेडी करना है जो कि आपके बजट पे डिपेंड करता है, ठीक है। क्राइटेरिया, ठीक है, क्राइटेरिया पे भी डिपेंड करेगा कि आपका क्राइटेरिया क्या है। आप अपना खुद का सेटअप रेडी करना चाहते हैं अपनी एरिया में या किसी और सिटी में करना चाहते हैं, या फिर आप हॉस्पिटल के अंदर करना चाहते हैं, या स्पोर्ट्स कॉलेज के अंदर करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर आप किसी NGOs वगैरह में अपना डालना चाहते हैं सेटअप्स वगैरह, तो सबके तरीके हैं जिसके अंदर आप करना होता है। सबसे पहले अगर आप किसी चीज़ के अंदर सेटअप डालना चाहते हैं तो सबसे पहले आप डॉक्यूमेंट्स के अंदर आप बहुत सारी चीज़ें क्लियर कर लेंगे। साथ ही आप अगर आप सेटअप कर रहे हैं तो प्रपोजल सबसे पहले रेडी करेंगे। प्रपोजल बहुत इंपॉर्टेंट है,
ठीक है, प्रपोजल को बहुत इंपॉर्टेंट समझा जाता है, बिना प्रपोजल के आप रेडी नहीं कर सकते अपना सेटअप, ना ही आप हॉस्पिटल्स के अंदर डाल सकते हैं किसी चीज को, ना ही आप कहीं भी कुछ चला सकते हैं, क्योंकि आपके लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है प्रपोजल। प्रपोजल के अंदर आप सारी चीजें मेंशन रखते हैं अपना, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता किसी के पास कि आपका सब कुछ देखे। आप एक ब्रीफ प्रपोजल रेडी करेंगे अगर आपको सेटअप डालना है, जिसके अंदर आपको सारी चीजें रेडी करनी है अगर आप बिजनेस प्लानिंग कर रहे हैं तो अपना, ठीक है। उसके बाद आपका आता है सबसे पहले इनिशियल इक्विपमेंट्स, जो जो इक्विपमेंट्स की हमें जरूरत होती है, ठीक है, कौन कौन से इक्विपमेंट्स चाहिए वो क्लिनिक स्टार्ट करने के लिए हमें, ठीक है, वो चीज़ पे आपको फोकस करना है, ठीक है। तो इनिशियल इक्विपमेंट जो होते हैं हमारे, जैसे मान लीजिए कि हमारे लिए दिखाने के लिए अच्छा खासा सेटअप रेडी होना चाहिए एरिया वाइज, ठीक है। सबसे पहले हमें दिखाना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैंने बता रखा है पेशेंट का सेटिस्फेक्शन बहुत जरूरी होता है। पेशेंट अंदर आता है उसे सेटिस्फाइड चाहिए होता है बहुत अच्छी तरह से, तो सेटिस्फाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें जो जरूरी होती है वो है इक्विपमेंट्स, ठीक है। इक्विपमेंट्स हमें ऐसी रखनी होती है जो पेशेंट देखे और उन्हें लगे कि हाँ यहाँ पर सारी चीज़ें अवेलेबल है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आपको रेडी करनी है। दूसरा चीज़ होता है हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट, अगला पॉइंट जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो फी स्ट्रक्चर है। आप ऐसा फी रखेंगे, ठीक है, जो पेशेंट अफोर्डेबल हो, वो एरिया वाइज डिपेंड करता है, ठीक है। अगर आपका एरिया ज़्यादा डेवलप नहीं है तो वहाँ पर फी भी आप उसके अकॉर्डिंग ही रखेंगे, ठीक है। उसके बाद आप ध्यान करेंगे अपने जिस चीज़ पर फोकस करना है उसका है आपका बेनिफिट्स, ठीक है। बेनिफिट्स पर आप सबसे ज़्यादा फोकस करेंगे, क्योंकि आपको बेनिफिट्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, पेशेंट को कुछ बेनिफिट है या नहीं है, ठीक है, तो वो सारी चीज़ देखने हैं। अगर पेशेंट कोई इन्वेस्टमेंट करता है तो उसे भी बेनिफिट चाहिए होता है कि उसके मतलब जल्दी से जल्दी ट्रीट हो सके। तो आपका स्किल जो है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो बेनिफिट्स पे फोकस करना है आपको भी, कि आप अगर कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं आपको कितना बेनिफिट हो रहा है, ठीक है। मैनेजमेंट वो इम्पोर्टेंट होता है इसके अंदर, ठीक है। तो अब आप लोग को सबसे पहले जानना है कि हम कहाँ कहाँ और कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोग को, जो लोग मास्टर्स करना चाहते हैं पहले वो मास्टर्स कंप्लीट करें, ठीक है। डायरेक्ट मेरा जो सजेशन है वो बैचलर से डायरेक्ट मास्टर्स करने के बाद ही आप कुछ करें, ठीक है, क्योंकि आप गैप ना करें तो बेटर है। अगर आप गैप करते हैं तो फिर आपको मुश्किल होता है मास्टर्स करने में, क्योंकि आपके पास फिर टाइम मिलना मुश्किल हो जाएगा, फिर आप अर्निंग कर रहे होते हैं तो पैसा छोड़कर फिर आप मास्टर्स की तरफ नहीं जा पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप मास्टर्स कंप्लीट कर लीजिए, एक स्पेशलाइजेशन का आप सर्टिफिकेट्स अपने पास रखिए जो इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। ये सब सारी चीज़ें सब बहुत इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो अब आप लोग के पास सबसे पहले आपने कर दिया कब स्टार्ट करना है, हमें ये डिसाइड हो गया आपका, कहाँ करना है ये स्टार्ट हो डिसाइड हो गया आपका। लास्ट लाइन जो था हमारा कि कैसे स्टार्ट करना है, ठीक है, ये क्लियर हो गया, ठीक है। उसके बाद आप सभी लोगों को क्लिनिक रन करना जो इम्पोर्टेंट होता है, क्लिनिक रन कैसे करें हम, तो उसके लिए आउटसोर्स, आपको आउटसोर्स इनकम बहुत इम्पोर्टेंट होता है। आउटसोर्स इम्पोर्टेंट है, एक्स्ट्रा इनकम इम्पोर्टेंट है। इसके लिए आप हॉस्पिटल क्लिनिक के साथ साथ हॉस्पिटल के साथ जुड़े रह सकते हैं, ठीक है। इस हॉस्पिटल के साथ जुड़े रहना है, साथ ही साथ आप ऐसे कुछ NGOs वगैरह भी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ से आपको पेशेंट प्रोवाइड हो सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप छोटी छोटी जगहों पर, ठीक है, अपना खुद का कैंप रेडी कर सकते हैं, उसके थ्रू भी पेशेंट मिलते हैं, ठीक है। तो आउटसोर्स आपको इनकम होना चाहिए, ठीक है। आप जैसे आप होता है कि नाइट ड्यूटी भी होती है फिजियोथेरेपी में, बहुत कम लोगों को पता है कि नाइट शिफ्टिंग भी होती है हम लोग में, ठीक है। तो नाइट शिफ्टिंग जो होती है जो कार्डियो के पेशेंट्स के लिए होता है स्पेशली, जिन पे हमें सिक्रीशन से रिलेवेंट चेस्ट पीटी और सारी चीज़ें करनी होती है, तो हमें नाइट ड्यूटी भी कर सकते हैं। तो आप डे और नाइट दोनों टाइम पे अपना टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा टाइम मैं नहीं लूँगा, ठीक है। आप सभी लोग, अब जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए वो क्वेश्चन सेशन है, ठीक है, क्वायरी सेशन है, ठीक है, क्योंकि हम भी जब फाइनल ईयर में थे तो हमारे भी दिमाग में बहुत सारे डाउट्स आते थे, आप लोग के भी दिमाग में बहुत सारे डाउट्स होंगे। तो आप लोग डाउट्स जितने भी हैं वो सारे आप पूछ सकते हैं अपने क्लिनिक से रिलेवेंट, ठीक है, प्रोटोकॉल से रिलेवेंट जो भी चीज़ें हैं पूछनी है आप लोग पूछ सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है, क्या कराना है, वो सारी चीज़ें आप लोग अपने क्वेरी सेशन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो हम डायरेक्ट अब क्वेरी पे आते हैं, क्वेरी सेशन करते हैं, ठीक है। बस इतना ही था जो हम डिस्कस करना था, बाकी आप क्वेरी सेशन में जो पूछना चाहें आप पूछ सकते हैं, इतना हैक्टिक नहीं होता है क्लिनिक को स्टार्ट करना।
ठीक है, चाहे हॉस्पिटल्स में सेटअप डालना, सबसे पहले इंपॉर्टेंट है आपका प्रपोजल, प्लानिंग जो होती है सबसे इंपॉर्टेंट है। आप प्लान कीजिए, प्रपोजल अपना रेडी कीजिए अपने बजट के अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए थैंक यू, मैं चाहूँगा अगला सेशन स्टार्ट किया जाए क्वेरी का, ठीक है। मैं फरहान सर को इन्वाइट करना चाहूँगा ताकि वो सभी बच्चों को बता सके सारी चीज़ें कि कैसे कैसे क्या करना है। थैंक यू टू ऑल। हाँ रवि, वॉइस वॉइस आ रही है रवि? यस सर। हेलो, हाँ वॉइस आ रही मुझे, बोलो। अंकिता और रवि, बोथ ऑफ देम आर रेडी। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर, हमारा क्वेश्चन ये है कि हमको फर्दर बीपीटी के बाद, बैचलर्स के बाद सर, हम अपने काउंसलिंग काउंसिल में रजिस्टर कैसे करवा सकते हैं? हेलो हेलो, आर यू ऑडिबल? हेलो मोडम मोडम, हां रवि वॉइस आ रही है? यस सर, वॉइस आ रही है। यस सर, यस सर, हेलो मैं रिपीट करने के लिए बोल देता हूँ। हेलो प्रमिता, क्वेश्चन रिपीट कर सकते हो? सर माय क्वेश्चन वाज, आफ्टर बैचलर्स हम लोग रजिस्टर कैसे कर सकते हैं काउंसिल में? देखिए, सबसे पहले तो डिपार्टमेंट्स आपको गाइड करेगा कि मेडिकल फैकल्टी में रजिस्ट्रेशन कैसे कराना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता करना होगा कि हमारे काउंसिल्स कहाँ कहाँ अवेलेबल हैं, ठीक है। बहुत सारे स्टेट्स में काउंसिल्स होते हैं, बहुत सारे स्टेट्स में नहीं है। जिन स्टेट में नहीं है वो IAP को फॉलो करते हैं, IAP में रजिस्ट्रेशन कराना। आप पहले अपने डिग्री लेंगे, डिग्री लेने के बाद मेडिकल फैकल्टी, ठीक है, से रजिस्ट्रेशन करा लेंगे। उसके बाद आप IAP से सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कराइए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद जिस स्टेट में आपको खोलना है क्लिनिक, अपना ओपन करना है, स्टार्टअप करना है, तो उस जगह पे जाइए, ठीक है। वहाँ का काउंसिल के बारे में पता कीजिए, अगर काउंसिल है तो वेल एंड गुड, अगर काउंसिल नहीं है, ठीक है, तो आप सीधे एम्प्लॉयमेंट से, ठीक है, क्योंकि हमारा जो फिजियोथेरेपी है वो हेल्थ सेक्टर के अंदर भी आता है, ठीक है। आप IAP से अगर रजिस्ट्रेशन करा कर डायरेक्ट भी खोलते हैं, ठीक है, इतना इशू नहीं बनता है, कोई इशू नहीं होता है। इशू तभी बनेगा जब आप किसी के साथ गलत कर रहे होंगे। अगर आप अपना ट्रीटमेंट चला रहे हैं तो IAP से रजिस्ट्रेशन कराकर आप आराम से अपना चला सकते हैं, ठीक है। तीसरा होता है, एक आप नोटिस आपको वो भेजना होता है CMO के पास, CMO ऑफिस के पास आप जाएंगे, वहां पर अपना एक एप्लीकेशन डाल देते हैं। डालने के बाद NOC वो दे देते हैं, जिसके बाद आप आराम से अपना क्लिनिक चला सकते हैं कहीं भी, ठीक है, अपने स्टेट में, ठीक है। अपने एरिया के CMO के पास आप जाएंगे, वहां पर NOC लेंगे और अपना क्लिनिक स्टार्ट कर सकते हैं। बट विदाउट इन किसी को इन्फॉर्म किए आप डायरेक्ट क्लिनिक मत खोलिएगा, ठीक है, क्योंकि आगे चल के प्रॉब्लम्स होते हैं। समझ में आ गया आपको? हेलो हेलो, हाँ रवि, क्लियर हो गया, वॉइस आ रही थी, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन। हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून, वन बाय वन बोलिए आप लोग। सर हमें क्लिनिक खोलने के लिए मिनिमम कितने एरिया चाहिए होगा? देखिए, एरिया वो डिपेंड करता है आप लोग का, जो प्रोटोकॉल है प्रोटोकॉल को तो लेके चलना है, उससे ज्यादा भी आप कर सकते हैं, ठीक है, खोलने के लिए। लेकिन सबसे पहले आपको जो है मिनिमम से स्टार्ट करना है। डायरेक्ट आप सोचेंगे कि हम एक ही बार में बड़ा सा खोल लें तो वो पॉसिबल नहीं है। पहले आप मिनिमम एरिया का यूज करेंगे, दैट्स मीन कि आप समझिए कि लगभग 1000 square feet, ठीक है, मतलब 1000 square feet को कंसिडर कर सकते हैं मैक्सिमली, ठीक है, और मिनिमली आप लेके चल सकते हैं 500 square feet।
डिपेंड करता है कि आपको क्लिनिक खोलना है या रिहैब सेंटर खोलना है, ठीक है। अगर आप रिहैब सेंटर खोलते हैं तो आपको 500 स्क्वायर फीट से ज्यादा चाहिए जगह, ठीक है। अगर आप क्लिनिक खोलना चाहते हैं तो आप 200-300 स्क्वायर फीट में भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्लिनिक के लिए ज्यादा इश्यू नहीं है। क्लियर हो गया? यस सर। ओके सर, मिनिमम अमाउंट कितना चाहिए होगा? आई थिंक मैंने बताया था 5 लाख मिनिमम आप लोगों को चाहिए होता है। 5 लाख से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन आपका मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, ठीक है। अगर आप मैनेजमेंट अगर आपका सही नहीं है तो बहुत सारे पैसे भी लग सकते हैं। मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग जो मैंने आपको प्रोसीडर बताया था, पहले डॉक्यूमेंटेशन अपना रेडी रखिए, डॉक्यूमेंट्स पूरा क्लियर रखिए, प्रपोजल रेडी रखिए, ठीक है। देन उसके बाद आप मैनेजमेंट अपना जो करेंगे 5 लाख से स्टार्ट कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप मॉडलिटीज और इक्विपमेंट्स क्या क्या रखते हैं, जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है उसके साथ अगर स्टार्ट करना चाहते हैं तो 5 लाख मिनिमम लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है। अगर उससे कम में आप करते हैं तो फिर वो समझिए कि आप काम चलाओ कर रहे हैं, किसी काम का नहीं होगा। क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं जो कॉमन कंडीशन है हमारे पास, ठीक है, और बैक पेन है, शोल्डर पेन है, ठीक है, वो सारी चीज़ों के यूज होते हैं, ठीक है। उन सब कंडीशनों में हमारे पास IFT लेकर कॉम्बिनेशन थेरेपीज वगैरह सब सारे चीज होने चाहिए, सारे इक्विपमेंट्स होने चाहिए ओवरऑल, चाहे वो एक्सरसाइज इक्विपमेंट्स हो, चाहे हमारे इलेक्ट्रोथेरेपी के इक्विपमेंट्स हो, सभी के सभी चाहिए होते हैं, ठीक है। क्योंकि आप एक प्राइवेट प्रैक्टिशनर भी बन रहे हैं, आपको प्रैक्टिस भी करना है, तो इसलिए सारे इक्विपमेंट्स होंगे तो आपके प्रैक्टिस के लिए भी फायदा होगा, ठीक है। हेलो, समझ गए आप? हाँ, क्लियर है, हाँ, ओके। एक्सक्यूज मी सर, सर जो हेलो, हाँ हाँ बोलिए सर, जो हम यूज करेंगे BPT में, मतलब एक्सरसाइज के लिए, इलेक्ट्रोथेरेपी के लिए इंस्ट्रूमेंट, सर वो कौन सी कंपनी के होने चाहिए सबसे बेटर? देखिए कंपनी बहुत सारे होते हैं, ठीक है, जिससे PFI होता है, माइक्रोटेक है, ठीक है, और बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं। बट इक्विपमेंट्स बेटर है आपको, आप ऐसे बहुत सारे कंपनियों में जाएंगे, कंपनियों के अकॉर्डिंग भी बहुत सारी चीज़ें लो प्राइस के और हाई प्राइस के भी मिलते हैं, ठीक है। तो लो प्राइस के आप लेंगे तो ऑब्वियस है कि लो प्राइस इसी वजह से है कि क्योंकि उसके रिजल्ट अच्छे नहीं है, ठीक है। आप इक्विपमेंट्स कभी भी लेंगे तो मीडियम क्वालिटी के लीजिए अगर स्टार्टिंग करना चाहते हैं, और अगर आपके पास बजट अच्छा है तो कभी भी हाई क्वालिटी के लीजिए, ठीक है। मैक्सिमम जो इक्विपमेंट्स आते हैं, सबसे बेस्ट जो होता है कॉम्बिनेशन थेरेपी का होता है, माइक्रोटेक का, ठीक है, वो 1 लाख समथिंग का पड़ता है, जिसके अंदर सारी चीजें होती हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट आपके ट्रीटमेंट के लिए एक मशीन ही इलेक्ट्रोथेरेपी पूरा वो कंप्लीट कर देता है। जो मैक्स में जनरली हम लोग मैक्स में जब इंटर्नशिप कर रहे थे तो वही मशीन वहां पे यूज होती थी, ठीक है, जो कुछ चीजों को छोड़कर बाकी सारी चीजें जो थी उसके अंदर थी, जैसे SWD नहीं था उसके अंदर, और देन उसके बाद आपको लेजर थेरेपी नहीं था, ठीक है। बाकी आपके जो इलेक्ट्रिकल होते हैं मेनली 5 जो होते हैं, टेंस, IFT एंड अल्ट्रासोनिक, रशियन करंट, ठीक है, आपका फिर हो गया माइक्रो करंट हो गया, एंडोफोरोसिस हो गया, अलग अलग मोड के साथ बहुत सारे आपका समझिए कि मोड्स होते हैं उसके अंदर, ठीक है। बहुत सारे ट्रीटमेंट कंडीशंस के बेसिस पे भी उसमें सेट रहता है पहले से कि आपको फंक्शनल री एजुकेशन कराना है, ठीक है, या फिर कुछ भी कराना है, उस तरह के मॉडलिटीज को उठाइए जिसके अंदर पहले से ही सेट है सब कुछ, ठीक है, कि इस कंडीशन के लिए ये ट्रीटमेंट आपका सेट है, इस कंडीशन के लिए आपको ये इंटेंसिटी सेट है, सब कुछ सेट होता है उसके अंदर, कि फ्रोजन शोल्डर के लिए उसमें लिखा हुआ मेंशन होता है। ये मेनली कॉम्बिनेशन थेरेपी के अंदर होता है। आप जाएंगे मॉडलिटी जब भी उठाएंगे तो ये फोकस करना है कि कंपनी जो है, ठीक है, कौन सी कंपनी है, वो फेमस कंपनी है या नहीं है, ब्रांडेड है या नहीं है, वो आपको पहले देखकर तब जाना है। जनरली हम लोग माइक्रोटेक यूज करते हैं, मेरा तो PFI का है जो कि बहुत बढ़िया रिजल्ट देता है, ठीक है। उसके अलावा आप उसमें जरूर देखेंगे कॉम्बिनेशन थेरेपीज है कि नहीं, कॉम्बिनेशन टाइप की थेरेपी है या नहीं। जैसे मान लो कि आपको फ्रोजन शोल्डर का कंडीशन उसमें मेंशन है या नहीं है, बैक पेन का है कि नहीं है, ठीक है, नी पेन का है या नहीं है, ये सब कंडीशन उसके अंदर मेंशन होने चाहिए, ठीक है। मैनुअली आपको करना आपको पता नहीं चल पाएगा, इसके लिए आपको बहुत ज्यादा अच्छे से स्टडी करनी पड़ती है कंडीशन को, देन तब जाकर आप मैनुअली उसको ट्रीट कर सकते हैं। आपका स्किल अगर बहुत ज्यादा हाई है, बहुत अच्छा है, आप बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस्ड हो चुके हैं, तो ही आप मैनुअली, ठीक है, इलेक्ट्रोथेरेपी यूज कर सकते हैं मैनुअली, ठीक है, कितना इंटेंसिटी चाहिए, क्या चाहिए, वो सब बहुत सारा।
तो बेटर यही है कि जिसमें पहले से फिक्स्ड होते हैं कंडीशन उनको उठाइए जो इजी होगा आपके लिए, ठीक है, टाइम भी सेविंग होगा और ट्रीटमेंट भी अच्छा होता है, ठीक है, क्लियर हो गया? ओके सर। सर हमें मॉडलिटीज कहाँ से लेनी चाहिए सर? अब कहाँ से लेनी चाहिए, जहाँ पर आपको अच्छा लगे, जैसे मतलब कि ऐसे तो बेस्ट अगर देखा जाए तो इंडिया में अगर देखा जाए तो दिल्ली सबसे बेस्ट जगह है, ठीक है, दिल्ली में सबसे सस्ते मिलते हैं, ठीक है, और अच्छे मिलते हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको कुछ शॉप्स होते हैं, होलसेल होते हैं, ठीक है, तो वो आप मुझे मुझसे पर्सनली कॉन्टेक्ट करके आप पता कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर बताऊँगा, लेकिन पहले आप ग्रेजुएशन कम्प्लीट कर लीजिए, ठीक है, देन उसके बाद आप कॉन्टेक्ट कीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कहाँ कहाँ जगह पर जाना है, ठीक है, कहाँ से कैसे करना है, ठीक है जी सर। नेक्स्ट, ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट, थैंक यू सर। हेलो, गुड आफ्टरनून सर। सर अगर हम किसी हॉस्पिटल से जो है वहाँ पे खोलते हैं, अगर सेटअप तैयार करते हैं, उनसे टाई अप करते हैं, तो वो जो इक्विपमेंट्स होंगे वो हमें अपना खुद का लगाना होगा या हॉस्पिटल्स जो है प्रोवाइड करेंगे? देखिए, या वो शेयरिंग में होगा? अगर आप आउटसोर्स करते हैं, ठीक है, आउटसोर्स करने का एक जो ट्रेंड चल रहा है इंडिया में वो है 40-60 के रेशियो पे चलता है, ठीक है, जो रेशियो हम लेके चलते हैं 40% हॉस्पिटल का होता है, क्योंकि वो हमें स्पेस प्रोवाइड करते हैं, सिर्फ स्पेस के लिए हमें उतना देना होता है, बाकी सारी चीज़ें हमारी होती हैं, सारी चीज़ मैनेजमेंट से लेकर इक्विपमेंट्स के जो भी इन्वेस्टमेंट है सारी चीज़ हमारी होगी खुद की, ठीक है, तो आपको 60% आपका प्रॉफिट होता है हॉस्पिटल्स में, वो पेशेंट प्रोवाइड करेंगे और स्पेस प्रोवाइड करेंगे, बस उनका यही काम होता है सेटअप्स डालने के लिए। उसके लिए आपको प्रपोजल रेडी करना होगा, पहले प्रपोजल में सारी चीज़ें मेंशन होंगी कि आप क्या क्या इक्विपमेंट्स रेडी करने वाले हैं, कितने तक का आपका बजट है, कितना खर्चा है। बहुत सारे हॉस्पिटल्स होते हैं जो आपको इन्वेस्टमेंट में मदद करते हैं, ठीक है, तो बहुत सारे हैं जो मदद नहीं करेंगे, आपको खुद करना होता है, इसीलिए उनको आउटसोर्स बोला जाता है, क्योंकि वो आउटसोर्स होते हैं, ठीक है, वो बाहर से ही सारी चीज़ें आपको करना होता है रेडी, वो सिर्फ स्पेस और पेशेंट प्रोवाइड करेंगे, हॉस्पिटल का नाम प्रोवाइड करेंगे, आपको जो भी फैसिलिटी होती है हॉस्पिटल के अंदर उसको प्रोवाइड कर सकते हैं, बाकी इसके अलावा कुछ नहीं करते वो, ठीक है, समझ गए आप? ओके सर, थैंक यू सर। वेलकम। हेलो। हाँ हेलो, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून जी, बोलिए सर। एक्चुअली जो जब हम क्लिनिक ओपन करते हैं, हमारे साथ में जो भी कलीग्स होते हैं डॉक्टर या स्टाफ, उनको सर डिग्री की जरूरत है क्या उसे भी? बिल्कुल, या फिर सर जी? बिल्कुल डिग्री की जरूरत होती है। अब ग्राउंड स्टाफ होते हैं जो जीडीए वगैरह होते हैं उनको तो ऐसे सब रिक्वायरमेंट नहीं होती है, बट एजुकेटेड होना चाहिए उनको भी, और बाकी जो आपके कलीग होंगे जो डॉक्टर लेवल के होंगे जो ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है, चाहे ट्रीटमेंट में हेल्प करते हैं, उन सबके पास डिग्री होना बहुत कंपलसरी है, सर्टिफिकेट तो एटलीस्ट डिप्लोमा और सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि अगर बाय द वे कोई इंक्वायरी होती है तो इंक्वायरी के टाइम पर आपको एक ट्रेंड मतलब कि कोई भी ट्रेंड इंसान की जरूरत होती है, ठीक है। और सर इसमें जो डिप्लोमा होल्डर है उसे अगर होम विजिट सेंटर टाइप अगर खोल रहे हैं, ओपन कर रहे हैं, रन कर रहे हैं उसे, तो उसको भी भेज सकते हैं ना जो डिप्लोमा है उसे? डिप्लोमा है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना होगा कि वो बंदा अच्छे से ट्रेंड है या नहीं, ठीक है, क्योंकि होम विजिट सबसे टफ काम होता है, होम विजिट पे हमारे पास कुछ नहीं होता, बहुत मिनिमम फैसिलिटी होती है और उससे हमें पूरी तरह से हमें उन्हें ठीक करना होता है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा भरोसा लेके बैठे होते हैं हमारे साथ, ठीक है, बहुत सारा अटैचमेंट होता है, ऐसा नहीं है कि हमें धोखाधड़ी करना है, इस वजह से ही फिजियोथेरेपी का जो होता है ना कि नाम जो है वो ख़राब होता चला जाता है, ठीक है, कोशिश करना है कि बैचलर लेवल का ही कोई हो वो जाए, डिप्लोमेटिक जो होते हैं डिप्लोमा किए हुए हैं उनके बस की वो सारी चीज़ें करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो आप बैचलर कंप्लीट करके तो कीजिए। हाँ, छोटे मोटे कंडीशन जैसे होते हैं, कहने का मतलब है कि जैसे पेन वगैरह हो रहा है, नी पेन है, बैक पेन है, उसमें आप डिप्लोमा जो कर रहे हैं वो कर सकते हैं, ठीक है, बट अगर हाई कंडीशन है, थोड़ा हैवी कंडीशन है, मतलब क्रिटिकल कंडीशन है, ठीक है, तो क्रिटिकल कंडीशन में कभी भी आप बैचलर करिए, इवन आप मास्टर्स कीजिए, ठीक है, जितना हायर एजुकेशन होगा आपका, जितना आपकी नॉलेज होगी उतना आपको बेनिफिट होगा ट्रीटमेंट करने में, ठीक है, तो आप डिप्लोमा अगर कर रहे हैं तो डिप्लोमा से भी आप कोई भी इशू नहीं है, डिप्लोमा अच्छी चीज़ है, डिप्लोमा करने के बाद आप पेन के कंडीशन हो गए, छोटे मोटे कंडीशन होते हैं जो दर्द वगैरह के हो गए, वो सब कंडीशन आप ट्रीट कर सकते हैं घर पर जाकर, ठीक है।